तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। एंड सभी को जोहार मेरा गाइज, एंड आई होप सभी अच्छे होंगे गाइज। मैं भी अच्छा हूँ, बिंदास मजे में गाइज। तो आज आपके सामने लेकर आए हैं एक एम टी देख सकते हैं 155 सेगमेंट की बाइक है और काफ़ी ज़बरदस्त है। और इसका सारा कुछ थोड़ा बहुत डिटेल्स में बताएंगे और इसका थोड़ा बहुत चेक करेंगे गाइज। यहाँ रोड मेरे पास उस तरह प्रॉपर नहीं है, बट हम चेक कर सकते हैं 4th गियर तक ही। देखते हैं 4th गियर में क्या कितना तक जाती है लास्ट इसका। और अभी फाइनली इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में बताते हैं। ये है 155 सेगमेंट की बाइक है यामाहा की, और ये मैक्सिमम पावर इसमें जनरेट करती है 18.1 bhp का, वो भी 1000 RPM पे, 10,000 RPM पे। और जो है इसका जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो 14.1 Nm का टॉर्क है इसमें, 7500 RPM पे गाइज। तो ये रहा इसका, यही इसका इंजन है। तो इसमें सारा कुछ अभी फुल्ली डिजिटल है। ये 2024 मॉडल है गाइज, देख सकते हैं फुल्ली डिजिटल है। इसका मीटर कंसोल भी डिजिटल है पूरा, और इसका मीटर कंसोल भी पूरा डिजिटल है। और फाइनली इसमें जो है कुछ चेंजेस नहीं है। इसमें सारा कुछ मतलब कंपनी स्टॉक ही है, एग्जॉस्ट भी स्टॉक ही है, सिर्फ भाई ने चेंज कर रखा है। ये जो हॉर्न है ये चेंज कर रखा है, और इसका साइड जो मिरर है वो चेंज करके रखा है, और कुछ चेंज नहीं है। तो अभी गाइस इसके बारे में थोड़ा बहुत डिटेलिंग्स हो गया। और इसका जो लाइट है भाई, आगे की जो लाइट है काफ़ी एग्रेसिव लाइट लगती है, देख सकते हैं। इसका जो प्यारा सा शेप है ना, वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लगती है। और ये अपने भाई की बाइक है, सुजान भाई की। तो गाइज इसमें हम चेक करने वाले हैं आज 1, 1st, 2nd और 3rd गियर और या 4th गियर। चांस मिलेगा तो 4th गियर पर ट्राई करेंगे गाइज, इनिशियल क्या है इसकी क्या नहीं है। तो गाइस फिलहाल इधर भीड़ का रोड है, फिर भी ट्राई करेंगे आपके लिए गाइस, क्योंकि आप लोग को जो भी बंदा लोग लेने में बाइक को। और इसमें माइलेज भाई, माइलेज काफ़ी अच्छा है। कंपनी क्लेम, इसका जो कंपनी क्लेम जो है इसका ऑनर का जो है वो करती है 48 का माइलेज। तो माइलेज इसका सही है, इसमें कोई दो मत नहीं है। माइलेज इसका 1 नंबर माइलेज है। और जो भी बंदा एमटी लेना चाहता है ले सकता है, बट जो फैमिली के लिए लेना चाहता है उसके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम है, दिक्कत है। बाकी जो राइड पर्पज़ के लिए लेना चाहता है उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है भाई, वो आराम से इजीली ले सकता है। और इसका मेंटेनेंस भी काफ़ी कम है, कोई दिक्कत नहीं है। और स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इसका। तो गाइस अभी सबसे पहले इसको ट्राई करते हैं, चलाते हैं, देखते हैं क्या सीन होने वाला है। और भाई लोग इधर है सब कोई, अभी थोड़ा सा इसका ट्रायल करते हैं गाइस, देखते हैं कितना तक भागती है। और यहाँ मेरे पास तो रोड भी उस तरह नहीं है, फिर भी ट्राई करेंगे गाइस। और इसका सबसे पहले करते हैं इसको TCS को ऑफ। भाई इसमें TCS जो बटन है वो दिया हुआ नहीं है, R1 में यहाँ पे नीचे दिया हुआ चेंज करने का, बट यहाँ से जो है उसका TCS ऑफ़ हो जाता है, देख सकते हैं इसका TCS ऑफ हो गया है। और इसके बाद गियर 4 पे है बाइक, उसको सबसे पहले कम करते हैं गाइस। हो गए सिंगल गियर पे, और सिंगल गियर पे कितना तक जाएगी वो सबसे पहले देखेंगे, ठीक है। कितना तक में इसका जो सिंगल गियर पे कितना तक जाएगी भाई, 45 तक जा रही सिंगल पे, और डबल पे 66 देख सकते हैं, 66। 3rd गियर पे 91 तक जा रही है 3rd पे। 4th पे भी यहीं ट्राई कर ही लेते हैं भाई। 4th गियर 107 जा रही है 4th गियर पे भाई, 107 से आगे नहीं बढ़ रही। 5th पे गाइस यहाँ चेक करने के लिए थोड़ा सा स्पेस चाहिए 5th में, जो कि 5th में चेक करना मुश्किल होगा हमको लग रहा है, बिकॉज यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है मेरा साइड वाला एरिया में। और उसके लिए 4 लेन ही चाहिए, 4 लेन में प्रॉपर मतलब इसको चेक कर पाएंगे। मशीन जो है बहुत तगड़ी मशीन है, मतलब मिड सेगमेंट में काफ़ी ज़्यादा तगड़ी मशीन है। और हम लोग मिडिल क्लास जो भी बंदा लेना चाहता है भाई, काफ़ी सही है माइलेज के हिसाब से। जो भी बंदा मतलब थोड़ा बहुत राइड वगैरह करना चाहता है उसके लिए 1 नंबर मशीन है भाई, आंख बंद करके ले लीजिए। जो बंदा राइड के पर्पज़ से लेना चाहता है, और जो बंदा मतलब फैमिली बाइक के लिए लेना चाहता है भाई, तो ये नहीं है फैमिली बाइक, क्योंकि पीछे में कोई बैठ ही नहीं सकता है। दोस्त बैठ सकती है, बहन बैठ सकती है, मम्मी तो भाई खैर इसमें बैठ ही नहीं सकती है। तो एक बार फिर से उधर से आते वक्त ट्राई करेंगे गाइस। और अभी आप लोग को जो इसका 4th गियर है 106 से 107 तक जा रही है। और 5th गियर यहाँ पर ट्राई ही नहीं कर सकते हैं, बिकॉज उसके लिए थोड़ा सा लंबा स्पेस चाहिए 5th गियर के लिए। भाई बाइक काफ़ी सही है। तो अभी इसका प्राइस पड़ गया 2,08,000
मतलब 2,08,000 पड़ गया इसका प्राइस गाइस। और ज़्यादा दिन नहीं हुआ, 5-6 मंथ हुआ इस बाइक का, तो काफ़ी मेंटेनेंस भी सही है। तो इधर से एक बार फिर से गाइस इसको भगा के ट्राई करते हैं कि कितना तक जाती है, क्योंकि उधर स्पेस नहीं है तो इधर से ही थोड़ा भगाना पड़ेगा मेरे को, उसके बाद ही, क्योंकि स्पेस यहाँ से हम प्रॉपर भगा सकते हैं इसको। फिर से और एक बार इस साइड से ट्राई करेंगे, क्योंकि मेरे पास भाई उस तरह का रोड ही नहीं है सामने, तो इसलिए उसे भगा नहीं सकते हैं उसको, उसके लिए हमको जाना पड़ेगा आउट ऑफ मार्केट। और ये रही, हो गया स्टार्ट। तो गाइस फिर से और एक बार ट्राई करते हैं एक गियर पे कितना जाती है। देख सकते हैं 40 से 45, सेकंड गियर पे 66-67 तक जा रही है, थर्ड गियर पे 90-91, फोर्थ गियर पे 107 से आगे बढ़ेगा ही नहीं। हाइप भाई यहाँ चेक नहीं कर सकते, फिर भी 120, 125, 126 जा रही है भाई 5 गियर पे, उससे ज़्यादा जा नहीं सकती। और भाई नेकेड बाइक में हम भगा नहीं सकते हैं ना, सबसे बड़ा दिक्कत है नेकेड में, बहुत सारा रीज़न रहता है इसको भगाने का, नहीं बहुत ज़्यादा रीज़न रहता है भाई, क्योंकि ये नेकेड बाइक है, कहीं भी हिट करेगी तो डायरेक्ट सबसे पहले चोट आपको ही लगेगी, इसलिए। और ये रोड पे खास करके नहीं 6 लेन रहता तो भाई कोई बात नहीं रहता, एकदम तगड़ा भगाते, एकदम पेल के भगाते, बट मेरे पास तो अभी 6 लेन है नहीं। तो फाइनली गाइस वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब दबा के कीजिए गाइस। और आप लोग एक चीज़ बात है भाई, आप लोग कमेंट नहीं करते, कमेंट कीजिए, कमेंट नहीं कीजिएगा तो फिर हमको मोटिवेशन नहीं मिलेगा भाई, इसलिए कमेंट कीजिए आप लोग, कमेंट के बिना तो भाई कुछ नहीं होता है। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि एक लोकल बंदा, लोकल राइडर थोड़ा सा आगे चल जाए आप लोग के सपोर्ट के साथ साथ, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और अभी स्कूल के टाइम में देख सकते हैं बच्चा लोग भाई स्कूल जा रहा, तो थोड़ा बहुत रिएक्शन तो रहता है बच्चा लोग का, और बच्चा लोग अभी जा रहा है स्कूल। और इसमें एक चीज़ सबसे ख़राब बात है भाई कि इसका हॉर्न जो है ये ऊपर दिया हो भाई, हम बार बार नीचे खोजते हैं, नीचे तो इसका हॉर्न है ही नहीं, ऊपर में इधर ऊपर। तो फाइनली गाइस ब्लॉग अगर आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब दबा के कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नए ब्लॉग में गाइस, तो बाय बाय।